तो काम वाम यार ठीक चल रहा था और अरे भाई कोई याद कर रहा है तेरे को। ये लो ये लो ये लो ये लो। ए भाई, इसको इसकी गर्लफ्रेंड याद कर रही है, आपको आपकी वाइफ याद कर रही है। ऐसा किसी के याद करने से नहीं हिचकी आती। हिचकी आती है डायफ्रामेटिक कॉन्ट्रैक्शंस, स्पाज्मोडिक डायफ्रामेटिक कॉन्ट्रैक्शंस। अब इसकी कोई वजह हो सकती है, जैसे लोकल वजह गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स, हाइपर एसिडिटी की वजह से लोकल इरिटेशन से डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, या फिर जनरलाइज्ड इलनेसेस जैसे यूरेमिया इज वन ऑफ द कॉमन कॉजेज ऑफ हिचकिया आना। तो डायफ्रामेटिक स्पाज्मोडिक कॉन्ट्रैक्शंस, ना कि कोई किसी को याद कर रहा है भाई।